ओहो गाइस, मुझे आज मेरे बर्थडे के दिन मेरे पापा ने मुझे बहुत बड़ा गिफ्ट दिया है। सो मैं अपने गिफ्ट को ओपनिंग करूंगा और आप लोगों को दिखाऊंगा। सो गिफ्ट को मैं अनबॉक्सिंग करना शुरू कर दिया है और आप लोगों को ये सारा गिफ्ट मैं एक एक करके दिखाऊंगा और आप लोग इस वीडियो को फुल वॉच करना, लास्ट तक वीडियो को देखना। देख सकते हो शुरुआत में मुझे बहुत बड़ा डंपर मिल गया। वाह, इतना बड़ा डंपर, इसे तो हम खेलेंगे और रोज खेलेंगे। वाह, ये तो प्राइवेट कार है यार। थैंक यू बाबा, थैंक यू सो मच। और देख सकते हो क्या मिला मुझे। वाह, ये तो थार लग रहा है मुझे। वाह, इसका टायर भी देख के मुझे अच्छा लग रहा है। वाह, ये क्या, और एक प्राइवेट कार। वाह, सो थैंक यू बाबा। वाह, इतना सारा खिलौना मेरे कार्टून में मिला है। वाह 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 वाह, एयरप्लेन, हेलीकॉप्टर। वाह पापा, थैंक यू। और भी मेरे बर्थडे में गिफ्ट मिलेगा और भी मेरे फ्रेंड लोग रह गए, सारे लोग देंगे, आप लोगों को दिखाएंगे। आप लोग इस वीडियो को देखना और चैनल को सब्सक्राइब करना। जेसीबी, वाह, जेसीबी तो हम खुदाई करेंगे रोज। हमारा गाड़ी यार जाम में फंस जाता है, जेसीबी से करेंगे। वो छोटा मिनी कार, ये तो मेरी छठी बहन को दे दूंगा। वाह वाह, और एक जेसीबी। वाह वाह वाह, मुझे यार मेरे लटरी लग गया यार। वाह वाह, ये तो कार है और भी सुपर कार, ये तो टॉय सुपर कार टॉय। वाह, जेसीबी तो हमारे जेसीबी बहुत सारा जेसीबी दिया है पापा ने। शायद मैंने जेसीबी मांगा था कुछ दिन उनको। वाह, और भी वाह, ये तो लेडी तो स्कूटी है यार, लेडी स्कूटी में बैठ गई। वाह, ये तो नया लग रहा है मुझे। और कुछ नया मिलता है देखते हैं। जेसीबी तो बहुत सारा मिल रहा है। वाह, जेसीबी की तो भंडारे लग गई मुझे। वाह, ये तो सुपर कार है। वाह वाह, देखने में बहुत सुंदर है। ये तो खोल के देखेंगे थोड़ी देर बाद इससे खेलेंगे हम। ओ, ये नैनो कार है, नैनो। वाह, बहुत सारा खिलौना। वाह वाह, दोस्तों आप लोग अच्छे से पढ़ाई करना, अच्छे से लिखाई पढ़ाई करना, स्कूल हर रोज जाना, तभी जाके पापा आप लोगों को गिफ्ट देंगे। हम हर रोज स्कूल जाते हैं, हर रोज पढ़ाई करते हैं, तभी पापा ने मुझे बोला है कि तुम रोज रोज पढ़ाई करोगे तो तुम्हें मैं बर्थडे में बहुत अच्छा गिफ्ट दूंगा। मैंने बहुत पढ़ाई की, रिजल्ट भी अच्छा लाया, इसलिए मेरे पापा ने मुझे बहुत बड़ा गिफ्ट दिया। देख सकते हो मेरे पापा ने कितना सारा गिफ्ट दिया है मुझे। आप लोगों को भी गिफ्ट देंगे तुम्हारे पापा लोग। आप लोग रोज रोज पढ़ाई करना, स्कूल में जाना। वाह, ऑटो में ट्रक का डंपर लग गया यार। ये तो न्यू फैशन का गाड़ी आया है। वाह, ये स्कूटी है, स्कूटी। वाह, इतना मजेदार स्कूटी। वाह, अच्छा अच्छा गिफ्ट मिल रहा है। बस, वाह, ये तो स्कूल बस है। वाह, ये क्या हो, नो, ये भी तो और एक प्राइवेट कार मिल गया। ये मैं अपने फ्रेंड लोगों को दे दूंगा। ये और एक एरोप्लेन। वाह, ये सारे शायद फ्लाइट होगा। वाह, ये पुलिस कार है यार, ये तो पुलिस कार है। वाह, और भी कार्स है मेरे पास, बहुत सारे कार मिल गया। चलो दोस्तों, मैं अपने गिफ्ट को देखता हूँ। चलो देखते हैं कितने सारे गिफ्ट मिले हैं मुझे। वाह, देख सकते हो कितना सारा गिफ्ट मुझे मिला है मेरे बर्थडे के दिन। ये मुझे इसलिए मिला है कि मैंने ढेर सारा पढ़ाई की थी और एग्जाम में मैंने फर्स्ट आया हूँ। एग्जाम में मैं फर्स्ट आया हूँ, इसलिए मेरे पापा ने बर्थडे के गिफ्ट में बहुत बड़ा गिफ्ट दिया है। आप लोगों को भी मिलेगा बर्थडे के गिफ्ट। अच्छे से पढ़ाई करना और